अरे ठंडी ठंडी पानी में नहाना चाहिए। अरे मुझे पानी की बहुत जरूरत है, चलो मैं इसका पानी ले जाता हूँ। अरे मेरा गड्ढा खाली हो गया, अब इसे फिर से भरना पड़ेगा। चलो मैं जल्दी से पानी लेके आती हूँ, फिर मैं अपने गड्ढे को वापस भर दूंगी। अरे मुझे पानी की और जरूरत है, चलो मैं एक बाल्टी और भर लेता हूँ। अरे बाप रे, मेरा पानी फिर से कम हो गया। चलो नीचे जाके पता लगाती हूँ आखिर गड़बड़ कहाँ पर है। अरे मुझे एक बाल्टी पानी और लाना पड़ेगा। अरे आदमी मेरा पानी चोरी कर रहा है, अब तो इसे मुझे चकाना ही पड़ेगा। अरे पानी मेरा है, इधर दो मुझे। अबे हट यहाँ से, ये पानी तो मैं लेके जाऊंगा। अरे दोस्तों वीडियो को लाइक कर सब्सक्राइब कर देना, तब तक मैं अपना पानी वापस लेके आती हूँ। अरे जानू तुम टेंशन मत लो, मैं आ गया, मैं तुम्हें बचा लूंगा। अरे अरे इसकी पत्नी खतरे में है, मुझे इसे बचाना होगा। अरे थैंक यू, तुमने मेरी जान को बचा लिया।